बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लासिफिकेशन ऑफ स्टडी ऑफ नेचर, यानी कि नेचर की स्टडी को कितने हिस्सों में क्लासिफाई किया जाता है, कितने हिस्सों में तकसीम किया जाता है। 2 ब्रांचेज ऑफ स्टडी ऑफ नेचर। नेचर के मुताले को 2 हिस्सों में तकसीम किया जाता है, उसकी 2 ब्रांचेज हैं। आमतौर पर इस नेचर में 2 किस्म की चीज़ें पाई जाती हैं, एक होती है जानदार और दूसरी होती हैं बेजान। यानी जानदार लिविंग थिंग्स और बेजान नॉन लिविंग थिंग्स, इन दोनों को अलग-अलग मुताला किया जाता है। यही 2 ब्रांचेज होती हैं और इन 2 ब्रांचेज का नाम क्या है? बायोलॉजिकल साइंसेज और दूसरी है फिजिकल साइंसेज। बायोलॉजिकल साइंसेज क्या है? बायो, जैसा कि यहाँ पता लग रहा है, बायो का मतलब है ज़िंदगी, यानी इसमें लिविंग थिंग्स के बारे में मुताला किया जाएगा। बायोलॉजिकल साइंसेज कौन सी है? द साइंस ऑफ लिविंग थिंग्स, यानी ज़िंदा चीज़ों के बारे में जो साइंस होती है वो क्या कहलाती है? बायोलॉजिकल साइंसेज है। एग्जांपल्स इसकी कौन सी हैं? ह्यूमन बीइंग्स है, इंसान, एनिमल्स, जानवर, इंसेक्ट्स, कीड़े मकोड़े, हशरात, बर्ड्स, परिंदे। और दूसरी कौन सी ब्रांच है? फिजिकल साइंसेज है। फिजिकल साइंसेज क्या है? द साइंस ऑफ नॉन लिविंग थिंग्स, यानी कि बेजान चीज़ों के बारे में मुताला किस में किया जाता है? फिजिकल साइंस में, बेजान चीज़ों के बारे में। एग्जांपल्स इसकी कौन सी हैं? लेंथ है, लंबाई, स्पीड, लाइट, मास, एक्सेट्रा। ये होगी फिजिकल साइंसेज। बायोलॉजिकल साइंसेज और फिजिकल साइंसेज इसकी 2 ब्रांचेज हैं। नेचर का मुताला करने के लिए 2 ब्रांचेज बायोलॉजिकल साइंसेज और फिजिकल साइंसेज है। बायोलॉजिकल साइंसेज में लिविंग थिंग्स के बारे में पढ़ा जाता है और फिजिकल साइंसेज में नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में पढ़ते हैं। आगे है डेफिनेशन ऑफ फिजिक्स, यानी फिजिक्स की तारीफ करें। ब्रांच ऑफ साइंस विच डील्स विद द स्टडी ऑफ मैटर एंड एनर्जी एंड इंटरेक्शन बिटवीन दैम, यानी ये फिज़िक्स साइंस की वो ब्रांच है जिसमें हम मुताला करते हैं मैटर, मादे का, एंड एनर्जी और एनर्जी का, एंड इंटरेक्शन बिटवीन दैम, और इनके दरमियान होने वाले तामल के बारे में पढ़ते हैं। ये फिज़िक्स साइंस की वो ब्रांच है जिसमें मादा और एनर्जी के बारे में पढ़ते हैं और इनके दरमियान होने वाला तामल पढ़ते हैं। मैटर क्या है? एनीथिंग विच हैव स्पेस एंड मास है, यानी जो चीज़ जगह घेरती हो और मास रखती हो वो मैटर कहलाती है। और एनर्जी क्या चीज़ है? किसी भी काम को करने के लिए हमें जो फोर्स दरकार होती है, यानी कैपेसिटी टू डू वर्क, क्या कहलाती है? एनर्जी कहलाती है। यानी कि इंट्रैक्शन बिटवीन दैम का क्या मतलब है? यानी कि मैटर और एनर्जी के दरमियान किस किस्म की इंट्रैक्शन, यानी कि इसकी एग्जांपल ले लेते हैं कि फ़र्ज़ करें हमारे पास 10 किलो वज़न है और उसको उठाने के लिए हमें कितनी एनर्जी की ज़रूरत होती है? हाउ मैनी एनर्जी इज़ रिक्वायर्ड टू 10 kg वेट, यानी 10 किलो वज़न को उठाने के लिए हमें कितनी एनर्जी की ज़रूरत होती है। ये जो आपस में मास और एनर्जी का आपस में रिलेशन आ रहा है, मास क्या है? ये मास असल में मैटर है। जो भी चीज़ वज़न रखती हो या जगह घेरती है वो क्या कहलाती है? मैटर। यानी इधर मास और एनर्जी का आपस में जो रिलेशन है वो ऊपर बताया गया है कि इसके बारे में पढ़ते हैं फिज़िक्स में। आगे है ब्रांचेज ऑफ फिज़िक्स, फ़िज़िक्स की ब्रांचेज। वैसे तो फिज़िक्स की बेशुमार ब्रांचेज हैं, लेकिन इधर एफएससी के कोर्स में ये 3-4 की डेफिनेशन दी गई है। न्यूक्लियर फिज़िक्स की, पार्टिकल फिज़िक्स की, रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स की और सॉलिड स्टेट फिज़िक्स की। न्यूक्लियर फिज़िक्स क्या चीज़ है? इसमें हम किस चीज़ का मुताला करते हैं? द स्टडी ऑफ एटॉमिक न्यूक्लियाई, यानी एटॉमिक न्यूक्लियाई के बारे में जो हम पढ़ते हैं वो क्या कहलाती है? न्यूक्लियर फिज़िक्स है। न्यूक्लियर फिज़िक्स में हम एटॉमिक न्यूक्लियाई के बारे में स्टडी करते हैं। एटॉमिक न्यूक्लियाई क्या चीज़ है? एटॉमिक न्यूक्लियाई एटम में मौजूद प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स है, यानी एटम के सेंटर में जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं उनका मुताला क्या कहलाता है? न्यूक्लियर फिज़िक्स कहलाता है। पार्टिकल फिज़िक्स है। पार्टिकल फिज़िक्स क्या है? स्टडी ऑफ नेचर ऑफ पार्टिकल्स, यानी नेचर में पाए जाने वाले पार्टिकल्स का मुताला। विच कंसिस्ट, और वो पार्टिकल मुश्तमिल होते हैं ऑफ मैटर एंड रेडिएशन, या वो मैटर और रेडिएशन पर पार्टिकल मुश्तमिल होते हैं। उन पार्टिकल का मुताला जो मैटर और रेडिएशन पर मुश्तमिल होते हैं। इसमें मैटर और रेडिएशन, मैटर क्या है? एनीथिंग विच हैव स्पेस, ऑक्यूपाई स्पेस एंड मास इज कॉल्ड मैटर है। और रेडिएशन क्या है? यानी कि एनर्जी वेव्स का किसी सॉलिड जिस्म से मीट करना या उसमें एंटर होना क्या कहलाता है? रेडिएशन कहलाता है। यानी नेचर में पाए जाने वाले पार्टिकल का मुताला करना और वो पार्टिकल मैटर और रेडिएशन पर मुश्तमिल होते हैं, कंसिस्ट होते हैं। आगे रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स। रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स में आप किस चीज़ का मुताला करते हैं? द स्टडी ऑफ मोशन ऑफ पार्टिकल्स और बॉडीज़ है,
यानी हम इसमें उन अजसाम की हरकत का मुताला करते हैं, उन पार्टिकल्स की हरकत का मुताला करते हैं हुज़ किन की रिलेटिव वेलोसिटीज़ अप्रोचेस टू द स्पीड ऑफ लाइट, यानी कि जिनकी वेलोसिटी या स्पीड अप्रोचेस टू द स्पीड ऑफ लाइट की स्पीड के बराबर होती है। हम इस रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स में हम उन अजसाम की हरकत या उन पार्टिकल की हरकत का मुताला करते हैं जिनकी स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होती है। आगे सॉलिड स्टेट फिज़िक्स। सॉलिड स्टेट फिज़िक्स क्या चीज़ है? स्टडी ऑफ स्ट्रक्चर एंड प्रॉपर्टीज़ ऑफ सॉलिड्स, यानी कि स्टडी ऑफ स्ट्रक्चर यानी किसी चीज़ की साख्त बनावट के बारे में मुताला करना, स्टडी करना, एंड प्रॉपर्टीज़ ऑफ सॉलिड और सॉलिड यानी कि ठोस अशिया की प्रॉपर्टीज़ पढ़ना, स्टडी करना, ये क्या कहलाता है? सॉलिड स्टेट फिज़िक्स। सॉलिड स्टेट फिज़िक्स में हम किसी चीज़ की साख्त और सॉलिड की प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ते हैं, और वो प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं? वॉल्यूम होता है, शेप, मेल्टिंग पॉइंट, यानी सॉलिड थिंग्स का वॉल्यूम, शेप और मेल्टिंग पॉइंट, ये उसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं सॉलिड की। तो ये हैं ब्रांचेज ऑफ फिज़िक्स। न्यूक्लियर फिज़िक्स है, पार्टिकल फिज़िक्स है, रिलेटिविस्टिक मैकेनिक्स है, सॉलिड स्टेट फिज़िक्स है। वैसे फिज़िक्स की बेशुमार ब्रांचेज हैं।